الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا وتبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون صدق الله مولانا العظيم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم قابل احترام بزرگو عزیز دوستو ماہ رمضان کا پہلا عشرہ ہے حدیث شریف میں آتا ہے کہ اس عشرہ کو عشرہ رحمت کہا گیا ہے یعنی یہ وہ 10 دن ہے رمضان کے جس میں پروردگار عالم کی رحمت برستی ہے بارش بن کر اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت تو ویسے بھی عام ہے بلکہ ایک روایت میں آتا ہے حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ فرماتی ہیں کہ سارا سال اللہ کی رحمت کی ہوائیں چلتی ہیں سارا سال اللہ کی رحمت کی ہوائیں چلتی ہیں اور جب رمضان آتا ہے تو ہواؤں کے جھونکے آتے ہیں تو اس مہینے میں رحمت مزید کھول دی جاتی ہے اور یہ اللہ رب العزت کی رحمت ہی تو ہے کہ جس کے سبب ہمیں زندگی ملی ہے اور دنیا کی نعمتیں ملی ہیں یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا ہم پر احسان ہے اور اسی کو یہ رحمت کہا جاتا ہے آج جو ہم چل پھر رہے ہیں سانس لے رہے ہیں کھا پی رہے ہیں اور نعمتوں سے مستفید ہو رہے ہیں یہ اللہ رب العزت کا خصوصی کرم اور رحمت ہی ہے ورنہ اگر اپنی گریبان میں جھانکے تو ہم تو اس قابل کہا بلکہ ہم تو انسان کہلانے کے قابل بھی نہیں رہے اگر اپنے گریبان میں جھانکیں تو ہمارا ضمیر خود گواہی دے گا کہ تم تو غلاف آدم میں غلاف آدم ہو آدمیت کے لباس میں چھپے ہوئے ہو لیکن اندر سے تم آدمی نہیں ہو لیکن اللہ رب العزت کی رحمتیں پھر بھی ہم پر برس رہی ہیں اور پروردگار عالم جو نعمتیں آخرت میں عطا فرمائیں گے وہ نعمتیں جن کو جنت کہا جاتا ہے وہ نعمتیں جن کو کوثر کا نام دیا جاتا ہے وہ نعمت جس کو شفاعت کا نام دیا جاتا ہے وہ نعمت جس کو باغات کا نام دیا جاتا ہے تو وہ ساری نعمتیں بھی اگر ملیں گی تو اللہ رب العزت کے فضل اور رحمت سے ملیں گی عمل بھی نہیں حدیث شریف میں آتا ہے ایک مرتبہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ روز قیامت جو کچھ ملے گا حتیٰ کہ اگر کسی کو جنت ملے گی تو وہ بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت اور اس کے فضل سے ملے گی ایک صحابی نے سوال کر دیا بڑے عجیب سوال کیا کرتے تھے
जरूरत तो नहीं होती थी किसी में, लेकिन कभी कोई सवाल ऐसा ही होता था तो फिर जरूरत कर बैठते थे उस सवाल की अहमियत के पेश नज़र, ताकि उम्मत तक बात को पहुंचाना था आगे। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जन्नत मिलेगी अल्लाह के फजल और अल्लाह की रहमत पर, अमल पे नहीं मिलेगी, तो एक सहाबी ने सवाल कर दिया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या आपको भी, बड़ा अजीब सवाल था, चलो हमारे अमल तो खोटे हैं, हमारे अमाल में तो खोट पाया जाता है, हमारे अमाल में तो इखलास की कमी हो सकती है, हमारे अमाल में तो बहुत कुछ मिलावट भी हो सकती है, मगर आपके अमाल, आपका तो एक एक अमल इखलास से भरपूर, नूरानियत से पुर और खालिसतन अल्लाह रब्बुल इज्जत के लिए हुआ करता है हर अमल आपका, तो आपके लिए तो ऐसी बात नहीं होगी। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसके जवाब में इरशाद फरमाया कि हाँ, जन्नत मिलेगी अल्लाह की रहमत और फजल से, और मुझे भी अगर जन्नत मिलेगी तो वो भी अल्लाह की रहमत और फजल से ही मिलेगी, आमाल पे नहीं, अमल की वजह से नहीं। और उलमा ने लिखा है हदीस शरीफ में एक वाकया नकल किया गया है कि बनी इसराइल में एक शख्स था जो बड़ा आबिद था, जाहिद था, इबादत गुजार था, तो उसने एक अजीब रास्ता निकाला, उसके दिल में ख्याल आया कि यहां मैं इबादत करता हूं, कभी लोग देखने वाले होते हैं तो रिया का ख्याल भी पैदा हो जाता है, दिखलावा भी शामिल हो जाता है, इबादत तो करता हूं लेकिन बाजार भी जाना पड़ता है, थोड़ी बदनजरी का खतरा भी है, इबादत कर रहा हूं मगर खाने पीने के लिए कुछ सामान लेने जाना पड़ता है, वक्त वहां भी जाया हो जाता है, बच्चे भी है, घर बार भी है, उनके लिए मेहनत करना पड़ती है, वक्त वहां भी जाया होता है, तो क्यों ना मैं ऐसी जगह चला जाऊं जहां पर ना कोई मेहनत करनी पड़े, ना वहां पर रियाकारी का खतरा हो, ना बदनिगाही का खतरा हो, और न ही किसी दूसरे काम में मशगूल होने का खतरा। चुनांचे वो घर से निकला, आबादी को छोड़ा, शहर को छोड़ा, बाजारों को छोड़ा, साहिल समंदर पर पहुंचा और वहां पर किसी कश्ती में सवार हुआ, किसी लॉन्च में सवार हुआ, किसी जहाज में सवार हुआ, रवाना हो गया एक ऐसे सफर पर जिसकी मंजिल वो नहीं जानता था। सफर करते करते एक दिन जहाज एक गैर आबाद जजीरे पर लंगर अंदाज हुआ, रुक गया, किनारे लगा जहाज, एक छोटा सा जजीरा गैर आबाद, कोई आबादी नहीं वहां पर, ये आबिद बंदा वहां पर उतर गया, उसने कहा मेरे मतलब की जगह आ गई है, जहाज तो चला गया, ये उतर गया, अब छोटा सा जजीरा, हर तरफ पानी पानी, न वहां पर इंसान है, न कोई आबादी है, न कोई जीरू चीज है, बस सिर्फ अकेला ये शख्स है। इसने वहां पर परवरदिगार आलम की खिदमत में अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में अर्ज किया, मेरे परवरदिगार मेरे खाने पीने का इंतजाम कर दीजिए, बस मुझे कुछ नहीं चाहिए। अब समंदर का पानी है चारों तरफ, बीच में छोटा सा जजीरा, और समंदर का सारा पानी बिल्कुल खारी, जो पीने के काबिल नहीं है, खारी पानी। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इस छोटे से जजीरे पर अपने उस आबिद बंदे के लिए मीठे पानी का चश्मा जारी कर दिया। उसने अर्ज किया परवरदिगार मुझे खाने के लिए कुछ चाहिए, तो उसी जजीरे पर अल्लाह रब्बुल इज्जत ने उसके लिए अनार का दरख्त भी उगा दिया और फरमाया कि बाकी दुनिया में तो अनार मौसम के आया करते हैं, तुम्हें हर मौसम में अनार मिलेगा, जब भी सुबह उठोगे तुम्हें ताजा अनार मिल जाया करेंगे, खा लिया करो, चश्मे का मीठा ठंडा पानी पी लिया करो। इसने वहीं पर अल्लाह की इबादत शुरू कर दी। एक दो दिन की बात नहीं, सालों की बात नहीं, सदियों की बात है, पांच सदियां, 500 साल तक वहां पर अल्लाह की इबादत करता रहा।
अनार खाया, पानी पिया और इबादत और काम ही नहीं है। और ऐसी इबादत जिसमें रियाकारी शामिल नहीं थी, कोई देखने वाला था ही नहीं, उसमें कोई रिया नहीं था, खालिसतन अल्लाह की रजा के लिए इबादत कर रहा है। वो सजदे जिसमें कोई देखने वाला नहीं, खालिस अल्लाह के सामने सर झुक रहा है। 500 साल तक इबादत करता रहा और फिर जब उसे महसूस हुआ कि अब शायद दुनिया से जाने का वक्त करीब आने लगा है, तो उसने वहां पर अल्लाह रब्बुल इज्जत की बारगाह में दरख्वास्त पेश कर दी। दो दरख्वास्तें पेश कर दी, ऐ मेरे परवरदिगार मुझे सजदे में बड़ा सुरूर मिला करता था, मैं जब इबादत करता था तो सारी लज्जतें मैं सजदे में हासिल किया करता था, अल्लाह वो सजदा भी आपके आगे हुआ करता था। ऐ मेरे परवरदिगार मैं ये सुरूर या लज्जत अब खोना नहीं चाहता, मेरी एक तमन्ना है, ख्वाहिश है कि मौत तो आनी है, मलकुल मौत ने रूह कब्ज करनी है। ऐ मेरे परवरदिगार मैं चाहता हूँ कि मलकुल मौत मेरी रूह ऐसी हालत में कब्ज करे कि उस वक्त मेरा सर सजदे में हो। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने अपने उस आबिद बंदे की इस दुआ को कबूल कर लिया। दूसरी दुआ पेश कर ली, ऐ मेरे परवरदिगार मुझे कुछ नहीं चाहिए, बस यही ख्वाहिश है, यही तमन्ना है, यही आरजू है कि सजदे से मुझे बड़ा प्यार था, मुझे सजदे में बड़ा सुरूर हासिल हुआ करता था, जब मलकुल मौत मेरी रूह सजदे में कब्ज कर ले तो अल्लाह मैं चाहता हूँ कि फिर मेरा सर क़यामत तक सजदे में रहे, मेरा वजूद सजदे की हालत में रहे, ताकि क़यामत के दिन उठूँ तो कोई किस हाल में उठेगा, कोई किस हाल में उठेगा, और मैं सजदे की हालत में खड़ा होकर अल्लाह आपकी बारगाह में हाजिरी दूँ। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने उसकी ये दुआ भी कबूल कर ली। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि उस शख्स उस आबिद की मौत सजदे की हालत में वाकई हुई और फरमाया कि आज तक वो सजदे की हालत में पड़ा हुआ है और क़यामत तक सजदे की हालत में रहेगा। दोनों दुआएं कबूल हो गई। तो उसके बारे में बताया गया कि जब परवरदिगार आलम की बारगाह में उसे पेश किया जाएगा तो वहां पर परवरदिगार आलम देखकर फरमाएंगे कि इस बंदे को मेरी रहमत और फजल के साथ जन्नत का दाखिला दे दो। जब उसे कहा जाएगा कि रहमत और फजल के सदके इसे जन्नत भेज दो, वो रुक जाएगा, अल्लाह रहमत और फजल मेरे अमल कहाँ गए, मेरी 500 साल की वो खालिस इबादत कहाँ गई, मैं तो ऐसी इबादत कर चुका हूँ एक गैर आबाद जजीरे में जाकर अल्लाह में सजदे करता रहा, रुकू करता रहा, क़याम करता रहा, उस इबादत में रिया भी शामिल नहीं थी, कोई और मकसद गर्ज़ो गायत भी शामिल नहीं थी, खालिसतन अल्लाह आपके लिए इबादत करता रहा, तो क्या वो मेरी इबादत सारी ज़ाया चले गई। अगर जन्नत मिल रही है मुझे आपके फजल और रहमत से तो अमल कहाँ गए। अल्लाह ताला फरमाएंगे मेरे बंदे हिसाब पे ना हो, हिसाब ना करो, बस फजल ही ठीक है। वो कहेगा नहीं, हिसाब तो करना है, इतने सजदे, इतनी इबादत, इतना क़याम, एक एक हर्फ पर इतनी नेकी, और मैं कितना पढ़ता रहा, रोज़ाना कितनी रकातें पढ़ी, हर रकात में कितने सजदे, कितना क़याम मैंने किया, जिस्म का मेरा बाल बाल अल्लाह अल्लाह किया करता था। तो फरमाया जाएगा ठीक है, हिसाब करना चाहते हो तो आ जाओ, हुक्म मिलेगा फरिश्तों को, आप इसकी सारी नेकियां तराजू की एक पलड़े में रख दो, और नेमतें तो बहुत सारी हैं हमारी, बहुत सारी नेमतें हैं हमारी, चलो उनमें से एक छोटी सी नेमत आँख, इसको दूसरे पलड़े में रख दो, कितना इस्तेफादा किया इसे, कितना फ़ायदा उठाया इसे, अगर जजीरे तक पहुँचा है तो रास्ता भी किसी आँख से देखा था ना, अगर वहाँ चश्मा मीठे पानी का जारी हमने किया तो पानी पीने के लिए आँख से देखा तो करता था ना, ये आँख तो हमने दी थी, अगर सजदा किया करता था तो सजदे के लिए ज़मीन को देखने के लिए तो यही आँख इस्तेमाल होती थी ना, इस आँख को रखो, जब आँख को रखा जाएगा तो नेकियाँ कम पड़ जाएंगी, आँख वाली नेमत भारी हो जाएगी।
اللہ فرمائے گا میرے بندے یہ تو ایک آنکھ ہے, باقی جسم کو دیکھو, اعضاء کو دیکھو, ایک ایک عضو کو دیکھو, ابھی تو حساب بہت سارا باقی ہے, کیسے حساب دو گے؟ وہ جواب میں عرض کرے گا اللہ ایک آنکھ 500 سال کی عبادت نعمت ہے, بس چند بار میں نے سبحان اللہ کہہ دیا تو بس ہو گیا برابر. اللہ فرمائیں گے ٹھیک ہے, اس کو ذرا بتائیں نا قیمت یہ خود لگائے کہ ایک ایک نعمت کی قیمت کیا ہے. اب قیمت بھی یہ خود لگائے, ہم نہیں لگائیں گے. فرشتوں کو ارشاد ہوگا لے جاؤ ذرا جہنم کے کنارے چکر لگا کے لے آؤ, ایک چکر لگوا لو اسے, اندر نہیں ڈالنا, باہر سے دور سے ہی دکھانا ہے. جب اس کو لے گئے فرشتے اور دور سے ہی دکھایا اسے, چکر لگوایا اور وہاں کی تپش حرارت محسوس کی, جسم پگھلنے لگا, پانی جسم کا خشک ہو گیا, پیاس کی وجہ سے منہ خشک ہوا, اب وہ پیاس پکارتا ہے کہ پانی کا مجھے گھونٹ مل جائے, اس حال میں تھا, چیخ رہا تھا, چلا رہا تھا کہ سامنے سے دیکھا ایک فرشتہ انسانی شکل میں ایک گلاس پانی کا لے کر جا رہا ہے. آزمائش تھی, اس کی نظر پڑ گئی, اس نے کہا بھائی جان رکو تمہارے ہاتھ میں کیا ہے؟ اس نے کہا پانی, ٹھنڈا پانی. اس نے کہا مجھے دے دو یار, میں کیوں دے دوں, یہ مسلم بازار ڈیرس میں خان تو نہیں ہے, یہ تو آخرت ہے, یہ تو جنت و جہنم کے درمیان کھڑی ہے, یہ اپنے شہر میں تھوڑے ہو, دنیا کی زندگی تھوڑی ہے, یہاں پر تو بغیر اعمال کی کچھ نہیں ملتا. اس نے کہا قیمت کیا لوگے؟ اس نے کہا یہاں پر نوٹ نہیں چلتے, سونا چاندی نہیں چلتا یہاں پر, تو پھر کیا؟ اس نے کہا نیکیاں بھی دینی پڑیں گی. تو اب یہ کہنے لگا مجھے پانی دے دو بس, ایک دو چار گھونٹ دے دو. اس نے کہا کیا دو گے, کیا ہے تمہارے پاس؟ اس نے کہا میرے پاس 500 سال کی مقبول عبادت ہے, 500 سال کی بغیر ریا کے خالص مقبول عبادت ہے. تو فرشتہ کہنے لگا کہ ٹھیک ہے اگر گلاس پانی کا چاہیے تو 500 سال کی مقبول عبادت دینی پڑے گی. اب وہ کہتا ہے مجھے پانی کا گلاس دے دو بس, 500 سال کی عبادت ساری تم لے لو. پانی اس نے دے دیا, پانی پی لیا, عبادت ساری دے دی. اللہ نے فرمایا لے آؤ میرے سامنے آؤ. جب دوبارہ لایا گیا اللہ نے فرمایا ہاں بھائی قیمت تو تم لگا چکے ہو, ہم نے نہیں لگائی. تم نے قیمت لگائی ہے, ایک گلاس پانی کی قیمت 500 سال کی قبول عبادت ہے. بتاؤ دنیا میں کتنے گلاس پانی پیا تھا؟ جو چشمہ پانی کا میں نے جاری کیا تھا کتنا پانی تم نے استعمال کیا؟ ایک ایک گلاس کی قیمت لگاتے جاؤ. کتنے انار تم نے کھائے تھے, کتنے سانس تم نے لیے تھے, کتنی ہماری نعمتیں تم نے استعمال کی تھی, اب ان کا حساب دو. جب یہ کہا جائے گا تو بندے کا سر جھک جائے گا, عرض کرے گا پروردگار مجھے حساب نہیں چاہیے, اللہ آپ کی رحمت چاہیے, رحمت چاہیے, فضل چاہیے. تو اس لیے فرمایا گیا کہ جنت بھی اگر ملے گی تو اللہ کی رحمت سے ملے گی, نعمتیں اگر ملتی ہیں تو اللہ کی رحمت کی وجہ سے مل رہی ہیں, اور اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے بندوں کو نوازنا چاہتے ہیں, تو اس لیے اس عشرہ کو عشرہ رحمت ہی بنا دیا, اس کا نام بھی رحمت رکھ دیا کہ آؤ رحمتوں کو لوٹ لو, خالی دامن آؤ اور جھولیاں بھر کر لے جاؤ, میری رحمت عام ہے, میری رحمت کے دروازے کھلے ہوئے ہیں, جو بھی آئے گا رحمتوں میں سے حصہ لے کر جائے گا. جہاں پر رحمت آتی ہے نا یہ برکت بھی اسی کے ساتھ ہوتی ہے, لازم ملزوم چیزیں ہیں, رحمت ہوگی تو برکت ساتھ آئے گی. اور آپ کہیں گے برکت کیا ہوتی ہے؟ میری جیب تو ہمیں خالی رہتی ہے, کیونکہ ہمارا تو وہ ذہن بنا ہوا ہے نا, جیب بھری ہوگی تو ہم کہیں گے بڑی برکت ہے, اور جب جیب خالی ہوگی تو ہم کہیں گے بھائی کچھ بھی نہیں ہے, نہ رحمت ہے نہ برکت ہے. ہم نے برکت سمجھا کسی اور چیز کو ہے, جس کو ہم برکت سمجھتے ہیں وہ برکت نہیں ہے, وہ کثرت ہے. اللہ کو کثرت نہیں چاہیے, برکت. امام الانبیاء سرکار جو عالم صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت فرما کر جا رہے ہیں مکہ مکرمہ سے مدینہ منورہ, جہاں رحمت آتی ہے وہاں برکت کیسی آتی ہے. مدینہ منورہ سفر پہ جا رہے ہیں, سفر ہجرت ہے, ساتھ ابو بکر صدیق بھی ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ, ساتھ عامر بن فہیرہ بھی ہیں. سفر پہ جا رہے ہیں, راستے میں ایک جگہ قیام ہوا, ایک خیمہ تھا, ایک بوڑھی خاتون بیٹھی تھی, تاریخ میں اور احادیث میں اس کا نام ام معبد آتا ہے,
उसके खैमे पे आप ठहरे रुके, आपने उस खातून से फरमाया कि हमें कुछ चाहिए खाने पीने को, कुछ मिलेगा? उसने कहा मेरे पास तो कुछ नहीं इस वक्त, खावन मेरा बकरे चराने गया है, मैं अकेली बैठी हूँ, जंगल है, बाजार मार्केट में कोई है ही नहीं कि कोई चीज़ खरीद कर लाई जाए। आपने देखा कि कोने में बकरी बंधी हुई थी, आपने फरमाया सामने बकरी कैसी है? उसने अर्ज किया कि बकरी बेचारी तो बीमार है, कमज़ोर है, ये तो चलने फिरने के काबिल ही नहीं है, इसलिए तो रेवड़ के साथ नहीं जा सकी, बस यहीं पे खड़ी है, बहुत कमज़ोर है, बीमार है। आपने फरमाया इसका दूध निकाल सकती हैं? वो खातून हंसने लगी कि इसका दूध कहाँ से आया, बेचारी चल तो सकती नहीं, और दूसरा ये है कि इसने बच्चा ही नहीं दिया अभी तक, और जो बकरी बच्चा देती है उसके बाद दूध आया करता है, इसका दूध कहाँ से आएगा, दूध तो वैसे भी नहीं था, बीमारी ने ऊपर से कमज़ोर कर दिया इसे। आपने फरमाया अगर इजाज़त हो तो हम चेक कर सकते हैं, देख सकते हैं। उसने कहा बिल्कुल देख लें। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम करीब गए और अपने रहमतों वाला हाथ उस पर रखा, वमा अरसलनाका इल्ला रहमतन लिलआलमीन, जहानों के लिए रहमत ही तो है ना। आपने हाथ रखा तो उसके थन दूध से भर गए। आपने फरमाया उम्मे मावक बर्तन लाओ, बर्तन लाई, आपने बर्तन भरा, सिद्दीक अकबर को पिलाया, आमिर बिन फहीरा को पिलाया, उस खातून को पिलाया, उसके बाद खूब सैर होके पिया। जब सारे पी चुके फरमाया बर्तन बड़ा है तो ले आओ ताकि दूध से भर दूँ तुम्हें। चुनाचे दूध से बर्तन भर कर उसके हवाले किए, वहाँ से रवाना हो गए। अब जिस बकरी को रहमत वाले हाथ लगे थे, जिस बकरी को रहमत वाले हाथ लगे थे, जो दूध देने के काबिल तो क्या, जो चलने के काबिल न थी, और उसके थनों में दूध आया तो बरकत आई। और बरकत कैसी आई कि वो बकरी दूध देती रही, साल पे साल गुजरते रहे, यहां तक कि हजरत फारूक आजम रजी अल्लाह तआला अन्हु के दौरे खिलाफत में सन 18 हिजरी में, जब वहां पर अरब की सरजमीन पर एक कहत आया था, और कहत पे ऐसा शदीद कि जानवरों ने दूध देना छोड़ दिया था, कहत की वजह से सब जानवरों के थन खुश्क हो गए थे, उस वक्त भी वो बकरी दूध दिया करती थी। रहमत जहां पे आती है तो बरकत भी साथ आया करती है। तो परवरदिगार आलम इस महीने माह रमजान के पहले अशरे में रहमत बरसाते हैं, और जब रहमत बरसती है तो बरकतें भी साथ आती हैं। बशर्ते कोई लेने वाला हो, हम तो लेने के लिए तैयार ही नहीं होती, हमारे पास फुर्सत ही नहीं होती, हमारे पास वक्त ही नहीं है। अल्लाह ताला तो बुला रहे, आओ मेरे दर पे आ जाओ, मेरे करीब आ जाओ, मैं सब कुछ देने के लिए, तुम्हें अता करने के लिए दरवाजे खोले हुए हूँ, आ तो जाओ। आसमानों के दरवाजे खुले हुए और रमज़ान पूरा खुले रहेंगे, जो भी आएगा दामन भर के जाएगा, जो भी आएगा झोली भर के जाएगा। तो इसलिए इस माह मुकद्दस के शब रोज़ को कीमती बनाने की ज़रूरत है। मैंने पहले भी अर्ज़ किया था, आपको याद होगा, एक हफ्ता पहले की बात है, कि एक महीना कम अज़ कम पाबंदी से गुजार लें, इस महीने के औकात को आप ज़ाया न करें, कीमती बनाएं, ख़ासतौर असर के बाद का जो वक्त है इसको दुआओं में सर्फ करें, दुआओं में गुजारें। ये मांगने का ख़ास वक्त है, असर से लेकर अफ्तारी तक मांगते रहें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से, काम भी करते रहें, जिनके काम हैं वो काम करते रहें, और जिनके काम नहीं है वो बैठकर मांगे, और जिनके काम है मसलन ख़वातीन हैं, घरों में लगी हुई हैं, अपने काम में लगी हैं, किचन में लगी हुई हैं, काम भी करते रहें, ज़ुबान से मांगती रहें, हाथ काम की तरफ हो, दिल अल्लाह की तरफ हो। तो कहते हैं ना कि भाई दस्त बकार दिल बयार, हाथ काम में लगा हो, दिल यार की तरफ हो, अल्लाह की तरफ हो, तो तवज्जो हो, ध्यान उस तरफ हो, मांगते भी रहें अल्लाह तबारक व तआला से। मज़लूम दुआएँ हैं, वो एक मुख्तसर सी दुआ है, क्योंकि इसी महीने के अंदर रहमत भी है, इसी महीने के अंदर मग़फ़रत भी है, इसी महीने के अंदर जहन्नम से आज़ादी भी है, तीनों चीज़ें हैं। तो फिर इंसान को ये सारी चीज़ें मिलेंगी अगर वो अपने सबका ज़िंदगी पर अपने गुनाहों पर निदामत का इजहार करेगा। इसके लिए फरमाया गया कि मुख्तसर सा जुमला है और उसमें सारी चीज़ें इकट्ठी कर दी गई, फरमाया कि ला इलाहा इल्लल्लाह नस्तग़फिरुका, अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं है, अल्लाह हम आपसे माफ़ी चाहते हैं, मफ़रत आ गई,
वनस अलुकल जन्ना, अल्लाह हम आपसे सवाल करते हैं जन्नत का, और फिरदौस मांगे। हदीस शरीफ में आता है कि जन्नत अल फिरदौस का सवाल किया करो तो आप कह दिया करें वनस अलुका अल जन्नत अल फिरदौस। आगे वनऊज़ु बिका मिनन नार, और जहन्नम से अल्लाह हम पनाह भी चाहती है। जन्नत से पनाह भी आ गई, जन्नत का सवाल भी आ गया, मगफरत का सवाल भी आ गया, सब कुछ इसी के अंदर आ गया। ला इलाहा इल्ला अंता नस्तग़फिरुका वनसअलुकल जन्ना वनऊज़ु बिका मिनन नार, चारों चीज़ें इसी। तो अखीरा भी आ गया ला इलाहा इल्ला अंता, तौहीद भी आ गई इसके अंदर, इस्तग़फार भी आ गया इसी के अंदर, जन्नत का सवाल भी आ गया, जहन्नम से आज़ादी के लिए दरख्वास्त भी हो गई। जिस तरह के मुख्तसर जुमले अहादीस मुबारकों में सिखाए गए, अपनी ज़बान से भी कर सकते हैं, अल्लाहुम्मा अजिरना मिनन नार, अल्लाहुम्मा अजिरना मिनन नार पढ़ सकते हैं, अल्लाहुम्मा इन्ना नसअलुकल जन्ना सुबह शाम पढ़ा करें, रिवायत में आता है सुबह शाम पढ़ें, जो आज दिन की सारी से पढ़ता है ना सुबह शाम जो पढ़ता है, अल्लाह जन्नत का सवाल कर रहा हूँ और तसव्वुर ये होना चाहिए अल्लाह इस काबिल नहीं हूँ, अमल पर भरोसा नहीं है, लेकिन अल्लाह आपकी रहमत बहुत वसी है, राम फरमाते हुए मुझे जन्नत का मुस्तहिक बना दीजिए, इस अंदाज से सवाल करें। फरमाया कि जब कोई आज से इनके सारी से जन्नत का सवाल करता है ना तो जन्नत भी कहती है अल्लाह मुझे मांग रहा है बस इसको मेरा हकदार बना दे, जन्नत भी उसके लिए कहती है, सिफारिशी बन जाती है। और जो इज्जो इंकसार का पैकर बनकर आजिज बंदा बनकर सर झुका के बैठा होता है सुबह शाम अल्लाहुम्मा अजिरनी मिनन नार, चाहे जमा का सीखा हो चाहे वाहिद का सीखा हो, अपने लिए हो तो अल्लाहुम्मा अजिरनी मिनन नार, जमा का सीखा सबको याद करें तो अल्लाहुम्मा अजिरना मिनन नार। तो जो आज इंकसारी के साथ मांगता है रब ताला के सामने हाथ फैलाकर अल्लाहुम्मा अजिरना मिनन नार, जहन्नम के अज़ाब से अल्लाह बचा लीजिए, जब सुबह शाम बैठता है ना तो फरमाया कि जहन्नम भी कहती है अल्लाह ये बहुत डरा हुआ है बेचारा इसको बचा ले मुझसे, तो जहन्नम भी सिफारिशी बनती है, जन्नत भी सिफारिशी बनती है, बशर्ते कि हम बैठे तो उसे, हमारा ख्याल कहीं और होता है, तवज्जो कहीं और होती है, हम दुआएं मज़ाहिर पढ़ते हैं इसलिए फ़ायदा नहीं होता पूरा, ज़रा तवज्जो से बैठ कर पढ़ लिया करें। और इस तरह रब्बिग़फ़िर वरहम अंता खैरुर राहिमीन फरमाते हैं कि दुआ रमज़ान के पहले अशरफ एक कसरत से पढ़ें, और कलमा तैयबा का जिक्र रखे। पहले भी मैंने अर्ज़ किया था कि रिवायात में आता है कि बख्शिश के लिए, मगफरत कराने के लिए, बख्शिश कराने के लिए, अगर कोई फौतशुदा है और कोई चाहता है कि उसकी बख्शिश हो जाए तो फरमाया कि 70,000 मरतबा ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़कर उसको इशारे सवाब कर दिया जाए, अल्लाह तबारक व तआला इसकी बरकत से उसकी बख्शिश फरमा दीजिए, 70,000 मरतबा पढ़कर इशारे सवाब किया जाए, और किसी के लिए पढ़े ना पढ़े अपनी ज़ात के लिए एक बार ज़िंदगी में पढ़ लें कि अल्लाह मेरी बख्शिश के लिए इसको वसीला बना दे। और रमज़ान में आसानी से पढ़ा जा सकता है, अगर 3,000 मरतबा रोज़ाना पढ़ें इतना टाइम नहीं लगता, 3,000 बार रोज़ाना पढ़ें तो आपका 70,000 हो जाएगा, रमज़ान में हो जाएगा, अपने लिए पढ़ लें अपनी ज़ात के लिए पढ़ लें। और उसका तरीका ये है कि ला इलाहा इल्लल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह जब तस्बीह मुकम्मल हो जाए तो एक बार कह दिया करें मोहम्मद रसूलुल्लाह, बारह यहाँ पे अर्ज़ कर चुका हूँ कि ला इलाहा इल्लल्लाह ये जिक्र है, हदीस शरीफ में आता है अफ़ज़लु ज़िक्र ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह जिक्र है और मोहम्मद रसूलुल्लाह अकीदा है वो जिक्र नहीं, तो इसलिए जिक्र करते रहे तस्बीह मुकम्मल हो, दो तस्बीह मुकम्मल हो गई, तीन मुकम्मल हो गई तो एक बार कह दें मोहम्मद रसूलुल्लाह फिर शुरू कर दें। तो इस तरीके से 3,000 अगर रोज़ाना पढ़ें तो आपका आसानी से 70,000 हो सकता है, अपने लिए पढ़ लें, और जब मज़ा आए तो फिर दूसरों के लिए पढ़ते रहें, रमज़ान गुजर जाए तो फिर 70,000 पढ़ा अपने दादा को दे दिया, फिर 70,000 पढ़ा दादी को भेज दिया, फिर 70,000 पढ़ा, पढ़ते आप रहेंगे सवाब आपको पूरा पूरा मिलेगा, ये ना सोचेंगे सारा उनको चला जाएगा, आपको पढ़ने का सवाब आपको मिलेगा, इसाले सवाब करेंगे उनको भी फ़ायदा होगा आपको भी फ़ायदा होगा आपको सवाब पहुँचेगा। तो इसलिए ये अमल भी ज़रूर करें, इस्तग़फार की कसरत रखें, परवरदिगार आलम अपने बंदों को नवाजने के लिए हर वक्त तैयार हैं, रहमत के दरवाजे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने खोल रखे हैं, कोई आकर तो देखे रब ताला कितना नवाजती है कितनी मेहरबानी फरमाते हैं। एक नौजवान पुलिस ऑफिसर जा रहा था और ऐसा शख्स जिसके दिन गुनाहों में अल्लाह की नाफरमानी में गुजरा करते थे और जिसकी रातें शराब के नशे में गुजरा करती थी, वो जा रहा था रास्ते में कहीं पर अल्लाह का नाम लिखा हुआ नजर आया, देखा नजर पड़ी फौरन उठाया
होठों पे रखा, चूम लिया, आंखों पे रखा, सर पे रखा, घर आया उसको साफ किया, खुशबू लगाई, ऊंचा करके रख दिया। रात गुनाहों में गुजार कर आया था, सो गया, सुबह का वक्त है। जब सोया तो ख्वाब देखता है, कोई कहने वाला कहता है कि ऐ जवान, आज तूने हमारे नाम को बुलंद किया, हम तेरे नाम को कयामत तक इंसानियत में बुलंद कर देंगे। हमारे नाम को तूने बुलंद किया, रोशन किया, खुशबू लगाई, हम तेरे नाम को खुशबू की तरह फैला देंगे दुनिया में। आग खुली तो करीबी मस्जिद से जोहर की आजान की आवाज़ आ रही थी। दिल की दुनिया पलट गई, ख्याल आया आजान तो रोज़ आती है, अल्लाह के घर से बुलावा तो रोज़ आता है, और लोग लब्बैक कहते हुए दौड़ पड़ते हैं। मैं कितना बदकिस्मत हूँ कि पड़ा रहता हूँ, क्यों ना आज मैं भी अपने रब के दरवाजे पर चला जाऊँ। वुज़ू करते हैं, लिबास बदलते हैं, मस्जिद पहुँचते हैं, नमाज ज़ोहर अदा करते हैं। ख्याल आता है नमाज में तो बड़ा सुकून मिला, असर भी यहीं पढ़ूंगा। नमाज असर पढ़ी, मगरब पढ़ी, इशा पढ़ी, इशा के बाद लोग निकल गए लेकिन ये बैठे रह गए। हाथ उठाते हैं, मेरे परवरदिगार भूला हुआ था, भटका हुआ था, अल्लाह मैं तुझे भूल चुका था, आपने मुझे कभी नहीं भुलाया, मैं नाफरमानी करता रहा, आप खिलाते भी रहे, पिलाते भी रहे, लोगों से सलाम भी कराते रहे, इज्जतें भी अदा की, ऐ परवरदिगार मैं भूला हुआ था, आपने मुझे नहीं बुलाया, ऐ अल्लाह मुझे अपना बना दीजिए। चुनांचे वही बैठकर माफी मांगता है, आंसू बहाता है, निजामत के अश्क बढ़ाता है, अल्लाह से माफी मांगता है। रब ताला माफ भी कर देते हैं, इनाम भी अता फरमाते हैं। बंदे के अंदर इखलास भी तो देखें, इखलास ऐसा था, दिल के अंदर आजजी ऐसी आई, इनके सारी ऐसी आई कि जब वो घर से निकलता मस्जिद जाने के लिए ख्याल किया करता था कि मस्जिद जाना है, लोग तो नेकोकार होते हैं, शुरू से ही नेकी तकवा की जिंदगी गुजारते हैं, मैं तो नाफरमान बंदा था, मैं तो अल्लाह की नाफरमानी करता रहा, मैं तो गुनाहों की जिंदगी बसर करता रहा, लोग भी जूते पहनकर जाए मस्जिद, मैं भी जूते पहनकर जाऊं, फिर फर्क क्या होगा, मैं तो सबसे कमतर हूं। आज ही इनके सारी थी दिल के अंदर निजामत शर्मिंदगी थी, जूते उतार कर रख दिए, जब भी मस्जिद जाना होता नंगे पांव मस्जिद जाता, जब भी मस्जिद से आना होता नंगे पांव वापस आता, लोग जूते पहनकर जाते, चप्पल पहनकर जाते, ये नंगे पांव आता जाता। रब ताला ने देखा कि मेरा ये बंदा इतना आजजी इंकिसार का नमूना बना हुआ है, परवरदिगार आलम ने उस मोहल्ले और इलाके में रहने वाले जानवरों की तरफ हुक्म दे भेज दिया। हर घर में गाय थी, दूसरे घर में भैंस थी, किसी के घर में घोड़ा, किसी के घर में खच्चर, किसी के घर में गधा, कहीं पर बकरियां रेवड़ गलियों से गुजरा करते थे, वहां से गुजरते हुए रेवड़ की आदत है, बकरियों और भेड़ियों की भेड़ों की आदत है, जानवरों की आदत है, वो चलते चलते पेशाब भी करते हैं, वो चलते चलते गोबर भी कर देते हैं, लेकिन अल्लाह ने हुक्म भेजा उन जानवरों के पास कि याद रखो मेरा वो बंदा जो इज्ज़त इंकिसार का नमूना बने हुए निदामत और शर्मिंदगी की वजह से मेरे घर तक पैदल चल के तो आता है, नंगे पांव आता है, लिहाजा तुम ख्याल करना जो रास्ता मेरे उस बंदे के चलने का है, वहां तुमने न पेशाब करना है, न लीज करनी है, न गोबर डालना है। जानवर गुजरते थे उस रास्ते में पेशाब नहीं करते थे, जानवर गुजरा करते थे, लीज गोबर नहीं डालते थे, क्योंकि अल्लाह के उस नेक बंदे की गुजरगाह थी, गुजरने का रास्ता था। अल्लाह ताला फिर इनाम भी ऐसा देते हैं और फिर नवाजते भी ऐसे हैं, बल्कि उलमा ने लिखा है कि एक मरतबा 10 नौजवान इकट्ठे बैठे हुए थे, जिस तरह हमारे यहाँ होती है ना, जब हो जाती हैं, शाम का वक्त है, गपशप लगाने के लिए इकट्ठे हुए, तो नौजवानों ने मुतालबा किया कि यार कोई खाने की चीज़ तो मंगवाओ। एक साथी से कहा पैसे ले लो तुम जाकर, कोई अच्छी सी चीज़ ले आओ ताकि मिलकर खाएंगे। ठीक है, वो चला गया। उसने काफ़ी देर लगा दी, काफ़ी देर बाद आया और देर लगा कर आया, एक तरबूज लेकर आ गया, एक ही तरबूज उठाए हुए हैं कंधे पर, और वो भी काफ़ी देर के बाद। जब देखा तो सारे दोस्त कहने लगे क्या बड़ा अजीब बंदे हो तुम, इतनी देर लगा दी तुमने, वो भी एक तरबूज लेकर आ गया कि खाने की चीज़ है, इस वक्त तो कुछ और खाना, जिस तरह आजकल हमारे यहाँ होते हैं ना समोसे वगैरह, इस ये टाइम तो समोसे खाने का था, तुम तरबूज लेकर आ गए हो। उसने कहा पहले मेरी बात सुनो, अगर मैंने गलती की हो तो सजा मुझे देना, और अगर मैंने ठीक किया तो मुझे शाबाश देना। उन्होंने कहा सुनाओ। उसने कहा बात यह है कि जब मैं यहाँ से चला ना, जब मैं बाजार पहुँचा
तो वहां लोग जमा थे, मैं भी ठहर गया, देखा तो वहां पर अल्लाह के नेक बंदे हजरत बिशर हाफी वो खड़े हुए लोगों को वाज़ और नसीहत की बातें कर रहे थे। जब मैंने देखा तो मैं भी ठहर गया। अब वो वाज़ और नसीहत की बातें कर रहे थे तो थक गए खड़े खड़े, तो पीछे ढेर लगा हुआ था तरबूज का, दुकानों पे होती है ना ढेर लगे होते हैं, तो वो थक गए थे, उन्होंने पीछे ऐसे एक तरबूज पे हाथ रख कर सहारा ले लिया, जिसे हम कहते हैं ना टेक लगाना, तो एक तरबूज पे हाथ रखकर ऐसे सहारा लिया, बात करते रहे। जब बात कर चुके वो जाने लगे तो जिस तरबूज पर उनका हाथ पड़ा था सारे लोग झपटे के ये तरबूज हम लेंगे। एक कहता मैंने लेना है, दूसरा कहता मैंने लेना। दुकानदार भी कोई डेरे वाला था, उसने देखा ना तरबूज तो 5 रुपए का है लेकिन इसकी बोली लग रही है, तो अब ये 5 का नहीं रहा, अब ये 5,000 का हो गया, अब तो कीमती है ना, हाथ लगा अल्लाह की बली का, बोली लगने लगी। तो वो नौजवान कहने लगा कि सबसे आखिरी जो बोली लगी ना मैंने लगाई, और सबसे ज़्यादा पैसे मेरे पास थे जो तुमने दिए थे चीज़ लाने के लिए, मैंने वो सारे पैसे दे दिए, तरबूज ले लिया, अब तुम बताओ मैं सजा का मुस्तहिक हूँ या शाबाश का मुस्तहिक हूँ। सब ने कहा तुमने बड़ा अच्छा किया। यानी पहली बात तो ये कि अल्लाह वाले का हाथ लगा, और ये कौन, ये वही पुलिस ऑफिसर है जिसकी रातें शराबों में गुजरती थी और दिन नाफरमानी में गुजरा करते थे, लेकिन जब तौबा की पक्की सच्ची तो अल्लाह ने ये मकाम दिया कि जहां ठहरा लोगों का मजमा लग गया, जिस चीज पे हाथ रखा उस चीज की कीमत बढ़ गई, और सिर्फ कीमत नहीं बढ़ी, अल्लाह ने तासीर क्या रखी कि जब वो नौजवान ले आया ना तरबूज, उन्होंने कहा ठीक है जी अच्छा किया तुमने, चलो काटो खाते हैं, और काटा जब खाया ना तो बाहर तो उन्होंने हाथ रखा था ना, अंदर तासीर क्या हुई, जूं ही तरबूज खाया तो एक दूसरे की तरफ देख कर कहने लगे कि यार बात यह है कि एक तरफ देखें अल्लाह का वली बिशर हाफी है, और एक तरफ हम जैसे निकम्मे सारा दिन गुनाहों में गुजरता है हमारा, ना कोई नमाज ना कोई रोज़ा ना कोई नेकी का काम, ये जिंदगी है जो हम गुजार रहे हैं, चले कोई तौबा कर लेते हैं, कोई अच्छा काम कर लेते हैं, कोई नेकी का रास्ता इख्तियार कर लेते हैं, हम क्या कर रहे हैं, अल्लाह को क्या जवाब देंगे। बाकियों ने कहा यार बात तुम्हारी ठीक है, चलो वुज़ू बनाओ चलो मस्जिद, मस्जिद चले गए, वहाँ तौबा कर ली सबने, 10 बंदों ने तौबा कर ली, तरबूज अंदर जा चुका था, और तरबूज कौन सा जिस पर अल्लाह के वली का हाथ लगा था, दुआ नहीं की थी सिर्फ हाथ रखा था। तो अब कहने लगे जब तौबा कर ली कि यार ऐसे है कि उम्र हमने बड़ी बर्बाद की है, क्यों ना हम जिहाद पे चलें। तो उस जमाने में कुफार के साथ किसी सरहद पर महाज गर्म था, जिहाद हो रहा था, ये 10 के 10 वहां चले गए, और 10 के 10 वहां पर अल्लाह की राह में लड़ते हुए शहीद हो गए, शहादत का मकाम पा लिया। तो अल्लाह तबारक व तआला फिर ऐसे नवाजते हैं, तो हम भी आए, वो दरवाजा आज भी खुला है जिस दरवाजे से बिशर हाफी पर इनामात की बारिश होती थी, वो दरवाजा आज भी खुला है जिस दरवाजे से जुनैद बगदादी की जिंदगी में बरकत आया करती थी, वो दरवाजा आज भी खुला है जिस दरवाजे से बायजीद बुस्तामी को नवाजा गया था, वो दरवाजा आज भी खुला है जहां से पीराने पीर अब्दुल कादिर जिलानी को मकाम विलायत मिला था, वो दरवाजा आज भी खुला है जिसमें से अकाबरीन पर रहमतों की बारिश हुआ करती थी, अनवारात की बारिश हुआ करती थी, उनको विलायतें मिला करती थी, उनको मकामात मिला करते थे, उनको मर्तबे मिला करते थे। दरवाजे तो आज भी खुले हैं लेकिन दामन फैलाने वाला कोई नहीं है, आज उन रहमतों को लूटने वाला का संभालने वाला कोई नहीं है। तो अल्लाह तबारक व तआला हमें नवाजना चाहते हैं रमजान की इस अशरे रहमत में, अल्लाह ताला की रहमतों को हम भी समेटने के लिए अपने दामन फैला लें। अल्लाह तबारक व तआला हमें रमजान की रहमतों से महरूम न फरमाए, और रमजान की रहमतों में से पूरा पूरा हमें हिस्सा नसीब फरमाए।